मम्मी मेरी शादी करा दो, मेरे से नहीं होगा। भाई कपड़ों की ऐसी नाजुक स्थिति देख के मुझे लगता नहीं कि कपड़े भाई साफ। देखो सर पे मैं चुपाव दिए हैं दोस्तों। आदमी अपने सारी सुध बुध भूल के एकदम आराम से बैठ सकता है यहाँ पे, जिसको कहते हैं ना सुकून के पल। हाँ जी, जय श्री कृष्णा, राधे राधे सभी को। वेलकम टू अनदर न्यू व्लॉग। और जी कैसे हैं आप लोग सभी? तो भैया आप सभी लोग सबसे पहले तो ये बताइए, आप सभी लोगों की 2025 की होली कैसी गई? सभी लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं भाई। हमारी तो बहुत अच्छी गई, बहुत ज़्यादा आनंद लिया हमने ब्रज की होली में। हम इस बार रहे और खूब मज़े करे भाई हम लोगों ने। तो भैया आप सभी लोगों की होली कैसी गई, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों आज आप लोग देख रहे होंगे भाई, आज सुबह सुबह मैं एकदम बिना नहाए और बिना टीका चंदन के कैमरा के सामने आ गया हूं। तो आप सभी लोगों के मन में कहीं ना कहीं थोड़ा ख्याल तो आ रहा होगा कि भाई आज क्या बात है ऐसी। तो जी आप सभी लोगों को हम बता देते हैं कि भाई होली जो है कल वृंदावन की हम लोगों ने खेल रही है। पर अब जो होली में खूब मज़े किए थे ना हमने 4-5 दिन, अब है भाई उस मज़े को थोड़ा दूर करने के दिन, क्योंकि अब कार्यक्रम भी आने वाले हैं आगे। और सबसे बड़ी बात तो भाई रूम जो है हमारा एकदम अव्यवस्थित हो गया है, पूरा जो है सामान बिखरा हुआ है। और एक और बात भाई, होली पे जो कपड़े गंदे हुए हैं ना वो नहीं धुले हैं भाई, आज कपड़े भी धुलने हैं। रूम अभी दिखाते हैं आप लोगों को, रूम की भी हालत बहुत नाजुक हुई है भाई। रूम को भी साफ़ करना है, तो भाई आज बहुत कुछ काम करना है, बाल वाल भी कटवाने हैं। और कल से जो है फिर अपने काम धंधे में भी चले जाना है। तो भाई सबसे पहले आप लोगों को एक झलक अपने रूम की दिखाते हैं, उसके बाद कपड़े दिखाते हैं कि भाई आज कितने कपड़े धुलने हैं। तो भाई आज बहुत कुछ करना है भाई। होली तो होली के मज़े ले लिए, अब काम पे फोकस करना है गाइस। कैमरामैन अपने काम पे फोकस करो, कपड़े वहाँ गंदे पड़े हैं, कपड़े धुलने हैं, ठीक है। ये देखो दोस्तों, ये है हमारा रूम, पूरा अव्यवस्थित है भाई। ये इसको पूरा सही सेटअप करना है गाइस। और ये हैं दोस्तों हमारे होली के कपड़े, जिनको जो है हमने अभी धुलना है। ये देखो भाई इतने सारे कपड़े पड़े, और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। और ये धुलने हैं भाई मुझे इतने सारे बर्तन। तो गैस फटाफट से अपना काम निपटा लेते हैं, रूम सेट कर लेते हैं और कपड़े धुल लेते हैं, ठीक है। बने रहें आप सभी लोग। और हाँ, अगर आप लोगों ने भाई होली पे बहुत सारे लोग बिजी थे, अगर आप लोग वृंदावन की होली के ब्लॉग मिस कर चुके हैं तो आप लोग जा करके देख सकते हैं भाई। नंदगांव की होली, बरसाना की होली और वृंदावन की होली में तो आया है क्या आनंद आया था भाई। हर जगह के मैंने ब्लॉग डाल रखे हैं, आप लोग जरूर देखिएगा जो लोग नहीं देख पाए, ठीक है भाई। कपड़ों की ऐसी नाजुक स्थिति देख के मुझे लगता नहीं कि ये कपड़े भाई साफ हो पाएंगे, पर क्या करें दोस्तों, धुलने तो पड़ेंगे। देखिए डाल दिए हैं, अब साफ होना ना होना इनका काम है, हमारा काम है धुलने का। तो हम तो भाई धुल देते हैं। ये देखो सर पे मैं चुपाव दिए हैं दोस्तों, देखते हैं क्या होता है। आज यही काम करना है भाई, इसके बाद झाड़ू पोछा क्या क्या करना है भाई। मम्मी मेरी शादी करा दो, मेरे से नहीं होगा। पर बीबी खाना भी तो खाएगी, मेकअप फलाना फलाना लिमका ढिमका सब कुछ देखना पड़ता है। नहीं शादी का प्लान कैंसिल? नहीं मम्मी बात बात मत करना, ठीक है। सो गाइस फाइनली हमने जो है जंग जीत ली है, कपड़े धुल लिए हैं और कपड़ों के साथ साथ भाई हमने धुल लिए हैं, ये देखो जूते भी धुल दिए हैं गाइस। और ये रहे कपड़े। वृंदावन के बंदर इतने हरामी हैं, 2 सेकंड भी दरवाज़ा खुला नहीं रहा कि टमाटर लेके भग गया है। देखो वो खा रहा है, ये देखो। मैं भाई दरवाज़ा खुला ही छूट गया था गलती से, बस इधर से उधर अंदर तक ही गया था, इतने में तो कर दिया कांड। पीछे पीछे ही आ रहा था भाई, बहुत चालाक बंदर है यहाँ के। 1 सेकंड भी अगर दरवाज़ा खुला रह गया तो कर देते हैं साफ। तो जी घर गृहस्थी के सारे काम निपटा के अब हम जा रहे हैं बाल वाल कटाने के लिए दोस्तों। कटिंग वटिंग करवा के लाते हैं। और अभी खाना पीना कुछ नहीं खाया गैस, आके बनाया जाएगा। पानी पी के किया है भाई सारा काम, पानी पी के लगा हूँ मैं सुबह से। चलिए कटिंग कटा के लाते हैं गैस। बना तुम काटो तो। नहीं फोटो नहीं खींच रहा मैं, तो वीडियो बना रहा हूँ ना, ब्लॉग में डालूंगा ना, ब्लॉग भी बनाता हूँ ना पार्ट टाइम में। क्या है गई ये कटिंग अपनी पूरी, अब तो लौंडा मलूक लग रहा है क्या कहने। तो जी फाइनली जो है 2-3 घंटा बर्बाद करके मैं आ चुका हूँ भाई रूम पे। खाने पीने का आज जो है कोई बंदोबस्त नहीं है, हम जो है कुछ पैक करा के लाए हैं, वो भी बाद में दिखाएंगे। तो भाई अब हम करेंगे स्नान। म्यूजिक। हाँ जी क्या हाल है? क्या हाल है?
तो भैया फाइनली अब जाके मैं फ्री हुआ हूँ भाई। शाम के 4 बज गए हैं। ऐसा लग रहा भाई मेरे सीने में से इतना भारी बोझ उतर गया हो, इतना भारी बोझ उतर गया हो, क्या बताऊँ। कितना रिलीफ मिल रहा है मेरे बेचैन दिल को, अब जाके करार आया है भाई। बहुत थक गया हूँ गैस, बहुत थक गया हूँ। लुगाई वाले काम मेरे से नहीं होते हैं भाई। खाना भी नहीं खाया दोस्तों सुबह से। अब थोड़ा पेट पूजा कर लेते हैं गैस, पेट पूजा। भल्ला लाया था, भल्ला खा लेता हूँ मैं। ये है दोस्तों वृंदावन की फेमस दुकान का भल्ला है गैस ये। तो गैस आप लोग भी खा लो गर्मा गर्म भल्ला। गर्मा गर्म तो नहीं है भाई, अब ठंडा हो गया है, क्योंकि आधे घंटे हो गए मुझे रूम पे लाए हुए। तो आप लोग भी पालो जी थोड़ा थोड़ा। और इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दो, और चैनल पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं भल्ला खा लेता हूँ, उसके बाद मिलेंगे, ठीक है। राधे राधे। तो जी अभी मैं जा रहा हूँ वृंदावन की कुंज गलियों से होते होते, घूमते घूमते केसी घाट की तरफ। और संध्याकालीन जो यमुना जी के दर्शन करेंगे, और वहीं 1 आध घंटा बैठेंगे भाई, आराम से सुकून के पल जिएंगे। ये यहाँ पे लट्ठ मार होली चल रहा है, ये देखो। ये देखो जी भीड़ बहुत है भाई वृंदावन की गली में अभी भी। डंडा पड़ रहा है गाइस, डंडा। तगड़े डंडे पड़ रहे हैं, डंडे। लठ चल रहे हैं, लठ पूरी परिक्रमा में। 8-10 छोटा पड़ गए हैं हम अभी। कोई नहीं, होली है, पढ़ने दो। ये आ चुके हैं यमुना जी के तट पे। आप सभी लोग दर्शन करिए। जय हो यमुना महारानी की जय। और संध्याकालीन दृश्य श्री यमुना जी को तट। जय। ये देखिए हाँ जी। तो यमुना जी के तट पे हम लोग पहुंच गए हैं, और एक अलग सुकून आनंद ही मिलता है भाई यमुना जी किनारे आके। तो ये देखिए संध्याकालीन बहुत ही बढ़िया मौसम हो रहा है। और एक कोना पकड़ के भाई अब हम शांति ढूंढेंगे, एक जगह बैठेंगे, आराम से चक्क भजन करेंगे बैठ के, क्योंकि बहुत हृदय में शोर हो रहा है। तो शांति चाहिए हमको थोड़ी देर के लिए। आराम से बैठते हैं यमुना जी के तट पे। सामने बोट लगी है गैस, बोट में जाएंगे, नाव में बैठ के थोड़ी देर आनंद लेंगे। आनंद बैठे हैं, चलो भैया बोट में चलते हैं। यहाँ से देखो भैया वृंदावन को नज़ारा। सामने केसी घाट है, वो वहाँ नहीं जाएंगे हम। बहुत ही प्यारा मौसम हो रहा है गैस। तो भैया नाव में बैठ के हम आप लोगों को यमुना जी का तट दिखा रहे हैं, और बहुत ही आनंद आ रहा है गैस। यमुना जी का पावन तट है, और संध्याकालीन मौसम, बहुत सुकून मिलता है गैस यहाँ पे आके। एकदम आदमी अपने सारे सुध बुध भूल के एकदम आराम से बैठ सकता है यहाँ पे, जिसको कहते हैं ना सुकून के पल। तो वो भाई यमुना जी के किनारे आइए, संध्याकालीन दर्शन करिए और सुकून के पल जिए। देखिए हाँ जी। तो 2-2.5 घंटा बढ़िया यमुना जी के किनारे सुकून के पल जी के मैं आ चुका हूँ दोस्तों। देखो आप सभी लोगों को एक बात मैं ज़रूर बोलूँगा कि भाई देखो, उस फील को, उस पल को, उस सुकून को मैं आप सभी लोगों के साथ शेयर तो नहीं कर, पर एक बात ज़रूर बोलूँगा, जब आप लोग वृंदावन आइए ना, तो थोड़ा समय निकाल के केसी घाट जरूर जाइए, यमुना जी के किनारे जरूर जाइएगा भाई। बहुत आनंद आता है जी, बहुत सुकून मिलता है, एकदम दिल एकदम शांत हो जाता है, मन एकदम शांत हो जाता है। तो जी आज के ब्लॉग में बस इतना ही गाइस। आप सभी लोगों को आज का हमारा ब्लॉग देखे कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, और चैनल पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को जाते जाते लाइक नहीं किया तो लाइक करें। मिलेंगे कल 9 बजे एक और नए ब्लॉग, तब तक के लिए आप सभी को हमारा प्यार भरा राधे राधे, जय जय। बोलो आज के आनंद की जय हो। तो गाइस सब खाने जा रहे हैं हम फालूदा। लेबर वालों में आए होगा आ रही हो।